हिचकी की घरेलू दवाई। जिन लोगों को कुछ भी खाते ही हिचकी शुरू हो जाती है, कई दिन तक बार बार हिचकी लेते लेते परेशान हो जाते हैं, उनके लिए 4 पुदीने के पत्ते ले, आधा चम्मच बूरा ले, मुंह में डालकर जीभ से घुमाकर धीरे धीरे चबाकर उसका रस पिए। हिचकी में तुरंत आराम मिलेगा। इस तरह के आयुर्वेदिक नुस्खे जानने के लिए हमारे चैनल आरोग्य सेंटर को फॉलो और लाइक करें।